ओम आत्मदृष्टि चैनल में आपका स्वागत। दोस्तों, ठंड के दिनों में कफ बनना, गले में खराश आना, गले में बलगम जमना और गले में ऐसा महसूस होना कि जैसे गले के अंदर पीछे कुछ फंसा हुआ है, बार बार इस प्रकार से कर करके गला दुखने लग जाता है। साथ ही साथ अपने सीने में भी दर्द होने लग जाता है। दोस्तों, दिन के में तो ठीक है, लेकिन रात में ये समस्या और बढ़ जाती है। पूरी रात खास कर रात भर नींद नहीं आती है और सांस नहीं लेने पाते हैं, घबराहट होने लग जाती है। आखिर दोस्तों ऐसा होता क्यों? आइए इसको समझने का प्रयास करते हैं। नंबर 1, फेफड़ों में इन्फेक्शन की वजह से कफ बनता है। नंबर 2, खाने के साथ साथ पानी पीने की वजह से भी कफ बनता है। शारीरिक श्रम नहीं करने की वजह से भी कफ बनता है। ठंडी चीज़ों का ज़्यादा इस्तेमाल करने की वजह से भी कफ बनता है। दोस्तों, कफ बने हुए व्यक्ति को, भाइयों को, केला नहीं खाना चाहिए, दही नहीं खाना चाहिए, तरबूज नहीं खाना चाहिए, मूली नहीं खाना चाहिए, चिकनाहट वाली चीज़ें नहीं खाना चाहिए और जूस भी ज़्यादा नहीं पीना चाहिए। और फ्रिज में रखी हुई चीज़ों को डायरेक्ट नहीं खाना चाहिए। फ्रिज में रखी हुई चीज़ों को बाहर निकाल कर आप कम से कम 1 घंटे बाद उसको खाओ। अब दोस्तों समझते हैं इसको ठीक करने के उपाय। नंबर 1, ठंडा पानी बिल्कुल बंद कर दो। नंबर 2, गुनगुने पानी में 3 काली मिर्ची, 3 लौंग, थोड़ा सा अदरक और 5 पत्ते तुलसी के और थोड़ा सा गुड़ डालकर गुनगुना पानी करके आप धीरे धीरे रोज पिए। अगला उपाय, आप बीमारी को ठीक करने के लिए भाप लो। गर्म पानी करो, उसके अंदर 4-5 तुलसी के पत्ते, 4-5 पुदीना का पत्ता, थोड़ी सी अजवाइन डालकर और उसको पानी को गर्म करो। एक तपेले में गर्म कर लो और आप अपने सिर के ऊपर टॉवेल या कोई मोटा कपड़ा डालकर अपना सिर ढक लो और नाक से जोर से सांस लो और मुंह से सांस ऐसे छोड़ो। फिर नाक से सांस लो, फिर मुंह से सांस छोड़ो। ऐसे 15 से 20 बार आप इस क्रिया को अपनाओ। फिर कुछ थोड़ी देर बाद फिर आप अपने मुंह से सांस लो, फिर नाक से छोड़ो, फिर मुंह से सांस लो, फिर नाक से छोड़ो। इस प्रकार से आप 15-20 बार भी ये काम करो। इससे आपको बहुत राहत मिलेगी, बहुत अच्छा लगेगा। अगला पॉइंट दोस्तों, 3 गिलास पानी को गर्म करो। उसमें आप अंगूठे के बराबर कच्ची हल्दी और अदरक का टुकड़ा डालो और 4-5 काली मिर्ची, 5-7 पत्ते तुलसी के, 2-3 पत्ते गिलोय के और गिलोय के कुछ डंकल भी इसमें डाल दो। इनको कूट कर डाल दो और उस पानी को उबालो। उबलते उबलते जब ये पानी आधा बच जाए तो इसको आप धीरे धीरे 2-3 बार पियो। इससे भी आपको काफ़ी फर्क पड़ेगा, इससे काफ़ी राहत मिलेगा आपको। अगला पॉइंट, सरसों के तेल में 2 लहसुन की कली कूटकर डाल दो और गर्म करो और उस तेल से आप अपने गले पर और अपने सीने पर अच्छे से मालिश करो। इससे भी आपको एकदम आराम मिलेगा। अगला पॉइंट, 1 चम्मच गाय का देसी घी लो, उसमें थोड़ी सी हल्दी पाउडर, थोड़ी सी यानी 2 काली मिर्ची कूट कर डालो, 2 पत्ते तुलसी के डालो और इसका झोंक लगा लो। गर्म कर लो चम्मच में। उसे गर्म करके 1 गिलास दूध लो। दूध के अंदर उसको डालकर उसको अच्छा फेंट कर उसको रात में पी लो। रात में पीकर कंबल ओढ़ के सो जाओ। इससे क्या होगा दोस्तों, आपको पसीना होगा और इससे आपको ये सारी बीमारी की इससे भी छुटकारा मिल जाएगा। ये आपको रात में करना है। अगला पॉइंट दोस्तों, सप्ताह में 1 दिन का आप उपवास करो।
केवल गुनगुना पानी पियो, नींबू निचोड़कर। इसके अलावा आप कुछ भी नहीं खाओ, न कुछ खाओ न कुछ पियो, केवल पूरे दिन गुनगुना पानी पियो, थोड़ा नींबू डाल के गुनगुना पानी पीते रहो। इससे आपको बहुत ही राहत मिलेगी। इस बीमारी से आपको बिल्कुल छुटकारा मिल जाएगा। नमस्कार।